बड़ बोट भितर जीव है कि डर बेस लगुच चल सियाड़े फ्रेंड्स जय जगन्नाथ गुड मॉर्निंग आम मैंने बाहर शिकागो तो आज संडे तो घरे तो सबुदिन रोचु तो सैटरडे संडे को फुल यूटिलाइज करूँ बाहर बुलिकी मम्मी पापा को नहीं जाऊँ आज शिकागो शिकागोर बहुत सारा बुलिया जगह अच्छी आज स्पेशल जाऊँ बुलवाई शिकागोर कौ जगह को जीवु एवं भी डिसाइड करनु कि सुशांत कहते मिलेनियम पार्क वगैरह बुलवा देखा जाऊ मम्मी केते दूर चली पार्टी कौन हो तो चलते फ्रेंड्स देखिए आज आम ब्लॉग रे मम्मी पापा को शिकागो रे कौन कौन जगह बुलाऊँ आ शिकागो आपण मैंने भी देखिपारे बहुत बड़ माने गोटे सहर तो आम घर पाखरे ही बोली आम जो चाहूँ पलि जाऊँ तो चलतु ता पूर्व जदि आपण मैंने आम चैनल को न्यू आसुँच चैनल को सब्सक्राइब करदे साइड थी बेल आइकन ताको प्रेस करदे मो वीडियोस पकेले आपण मान पाखक नोटिफिकेशन पहुँची जीवो मत इंस्टाग्राम रे फॉलो करेंगे ओडिया झियो स्वप्ना तो बहुत सारा रील्स वीडियो सब से पकाए एबे भी गोटे रील्स करने को जाऊँगी पकेबी तो आपण मैंने देखिए फॉलो करंतु चलतु नियली 12 लगुच अमेरिकार पिला परिका बढ़िया लगुच स्कर्टा चलो जीवा तो फ्रेंड्स मैंने बाहर शिकागो देखा हम शिकागो रे आउ देखे भी शिकागो रे केते बड़ बड़ बिल्डिंग बहुत सुंदर जगह चलतु मम्मी आसिक आम मैंने पहुँच गलु नेवी फेयर ये आम करवा बोट राइड ये गोटे अच्छी आर्किटेक्चरल राइड से मैंने बुले कि 1.5 घंटा देखे पानी उपरे बोट रे सेटा करने को मजा लगे से मम्मी पापा बापा को करने आम आणिक आसचु बेसी चलिया पड़ोनी जस्ट से अल्प चलना बसिकी सीधा राइड हम गुडू गुडू बहुत दुष्ट हो तो चलतु देखा आज कौन कौन आम करुचु टूर ना हाँ देखिए कौन लगुच चलतु गुडू से भितर ही अच्छा बापा हजि जाते कुआडे गोटे हजि जाते बापा खोजी खोजी मिलला बापा कहते आम आगे जाऊँ सी आग को पलि गले मम्मी तापर हजि मम्मी कहते मत डर माड़ू मो पानी भितर किसी करी बड़ बोट भितर जीव है कि डर बेस लगुच चल सियाड़े किसी डर नाई बा गोटे नुआ जिनस कर कि बड़ बोट भितर जीव आहरी बड़ कि हेनी चल चल आस तुम आखि बंद कर दो The yellow umbrella? Yes, to catch the river towards it. Then left side, right? And then you would take the left once you're in. Yes. So you can buy ticket from there, right? Yes. सी मो सहित अच्छी रह जी आम वाक करिया गड़े पार तो तो फ्रेंड्स ये आसीगलु आम नेवी फेयर शिकागोर तो सही आर्किटेक्चरल राइड जोटा कि बोट राइड आमको 1.5 घंटा जाए से बुले कि सब बिल्डिंग केबे तैयारी होता कौन होता कौटे कौन एक्सीडेंट होता सब किसी बुले बुले देखेबे तो मम्मी बापा यहाँ फास्ट एक्सपीरियंस मम्मी जो जमा मानु नथिले मु करी किंतु सुशांत को कथा मम्मी जमा काटी पारती मो कथा सी शुणती किंतु सुशांत जहाँ कहे सी आउ कि सी जमी अमेरिका आसबिनी आसबिनी होते सुशांत टिकेट करदे तू आसले आस ना कह सी आउे बाहरिक आस तो नेबाटा नेबी ही कहले
तो सेमती कथा काटिलेनि आ रेडी हेले किंतु डरुचन टिके बट डरिवार किछि नै बुझाला आ बापा भी हजि जाइथिले मम्मी जो व्यस्त आ बापा तापर जाइकि कुआडे आगरे थिले सी भाबिचन आमे जाउछु फोन भी नै नाहंती आम पाखरे तांको फोन अछि पुनी तांको फोन दियाला एमती कि एपट सेपट होइकि फाइनाली आम माने मिसिलु आ एबे आम माने 5टा बेले हमर राइड अछि आमे आस जाइछु 2टा 3टा आडे तो एठी टिके जागा खोजुछु बसिबा पई छाई जागा तो गछ तळे बसिकी एबे खियापिया करिकि आम माने रेडी होबु बोट राइड करिबा पई फाइनाली मम्मी की मना हो गला मम्मी टिके राजी हेले बसिबा पई देखा जाऊ कई घंटा से बुलिबो 3-5 घंटा खंडे बुले बसी 5 घंटा जोर जोर बुले पूरा घिरे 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 पोल तले नब से ब्रिज से बिल्डिंग भीतर आड़े टिके नब बढ़िया लगे बुलिले आ 5टा बेले परफेक्ट टाइम एबे बहुत खरा हो मम्मी आइसक्रीम छोटे ठंडा तुम चाह पे आम आइसक्रीम खाइब ओडू चल आइसक्रीम किणवा चलो ओ चप्पल आर्किटेक्चरल टूर करिया पे मन सब आर्किटेक्चरल टूर करिया पे बसचंदी डंगा आसिले जिबे शिकागोर बोट टूर टा करिया को आमे जीव बोली आमे सब बसी चक्के बापा बोरिया बसचंदी गुडू बसी सपना बसी मम्मी को स्टोरी बहु राजी होनतला जीव बोली डरुला से राजी है मम्मी के बसैकी आनिला परे देखिबा मम्मी को केमिति लागिला दोड़ी कोटा तो ये कौन ना शिकागो रे जदि आपण मैंने किए भी आसुचंदी तो बुलिबा को चाहूचंदी ताले नेवी पेयर बोट राइड गोटे अच्छी आर्किटेक्चरल बोट राइड तो से माने जणु को $47 ना तो पर पर्सन $47 नौचंदी टिके अधिका अच्छी बट बुलिकी जो भल लगे देखिया से माने पूरा 1.5 घंटा बुलेइबे पानी भितर बोट राइड करेबे और सब जिनस बुलेइकी देखेबे तो आपण मैंने जदि आसुचंती शिकागो रे एटा करबा को जमा भी भूलिबेनी और जदि पेरेंट्स आसुचंती तो सेमान को एटा पेरेंट्स मान को एटा बुलेइबाटा आहुरी से माने आहुरी खुशी हे जिबे एटा बुलेइले एबे हला हमर चा टाइम मम्मी चा चूड़ा चल आइसक्रीम किणी बस आइसक्रीम You have cone ice cream? Okay, I want this one. चल डैडी की तो डैडी ओपन कर केड़े बड़ से हेइची सेटा सरीबनी एटा गोटो खाइबो से सेटा नुआ देखा लली नै गेला एटा मत दे देला आइसक्रीम खाइ पकोची monster mouth where is my baby monster mouth oh my goodness एटे देखंतु एंदी बहुत सारा बोट लोकन को नै की जाउची तो हमर या पर नेक्स्ट बैच ता हमर अछि जोटा कि हमें माने जीवो हां कॉर्नर को चलो चलो सुस पछ बटे चल Hello, everyone. तो ये देखु जड़े अंकल थिले एक्चुअली से जो बोट रे सी भी इंडिया आसछन्ती बुलिबा झील पाखक तो सी शिकागो थे मम्मी बापा को देखिकी सी भी कथा गले मैंने पाखक आसिक कथा बहुत खुशी लगे मम्मी तो पूरा खुशी हो गले कि कटक साइड लोक देखिकी तो
तो एटा जो शिकागो अच्छी आम मिलवाकी पाखे एटा है पूरा प्रॉपर टाउन जोटा कहीपर आप बड़ बड़ बिल्डिंग माने जमी देखले लगे अमेरिकार गोटे सहर बट आम जो रोचु से कौन एत बड़ बड़ बिल्डिंग से ना जमती ये तो जो मैंने भी बहुत लोक आसती इंडिया से शिकागो बहुत प्रेफर करते बुलापाई कहीं बहुत बड़ मंदिर अच्छी बहुत बड़ बिल्डिंग बहुत किसी बुलापाई शिकागो अच्छी तो आम तो बुली सारीचु बस घर जो मैंने आसान बुलाऊँ They're very excited because they know what Chicago translates to. New York is the Big Apple. And Chicago is the मम्मी पूरा जोर से टाटा कर चल चल That is what Chicago translates to. But get your cameras out as we come and look at this beautiful third tallest building here in the city. However, that is the tallest building in the world designed by a female-led architecture firm. Yeah, we can absolutely give it up for the St. Regis as well as Jeannie Day. It's the same height as that white building to the right of it with the clock tower up at the top building, still on the left side of the river. We've got that tiered building with a domed top to it. That is the Jewelers Building. A guy named Bertrand Goldberg in the 1960s. And he wanted for people to live in Chicago's downtown area. But in the 60s, Chicago's downtown wasn't really set up for residential living. Check out this Wells Street bridge directly in front of us. Look at its sort of old world antique vibe. But that bridge was actually built at Shakespeare Theater, also at Navy Pier. So if you decide you want to see the Bard while you're in the city, that's the place to do it. And it's happening tonight. And this is actually the last night, or the last Saturday night. No more chips now. Packing sorry आमे खाइबा कोठे हैं खाइबा किसी मिलबनी इंडियन खाइबा बिरयानी वगैरह आउ कोठी जीवानी आउ कोठी जीवा ओदिया दुकान जाई था बाटरे 2 घंटा जीव घर जाई 10:30 पहुंचू सांग मैंने राति हो गले आसीगलु आम भिड बेस बनईनी कहीं कौटे बुलाए खाली से राइड करके सीधा आसीगलु बहुत आमर जो पार्किंग गाड़ी टाइम ये जाऊला तो जल्दी जल्दी आसीगलु तापर आसिक पहुँचला बेलू एवं 10टा राति केते घंटा ड्राइव ना ये 2 घंटा बोधे ना 2 घंटा माने घर पहुँच बाटर आम मैंने तलाइवा कहीकि गोटे साउथ इंडियन रेस्टोरेंट अच्छी से फेमस बिरयानी तो से मटन बिरयानी नहीं कि आसी जाइछु बापा छतु मसला गुड्डू चपाती सब एमती नहीं आस मम्मी खाए चूड़ा तो सुशांत चूड़ा भाजुंट कहीं बाटर कौटे रही एत थंडा भी होता राति भी होता तो भाविल आम राति आसिक खाइबू आ एक्सपीरियंस भल थी आम मान तो बढ़िया थी आम मैंने एंजॉय कलु मु एंजॉय कर स्पेशली सुशांत भी बहुत एंजॉय कर कहीं से राइडटा ही भल राइड सब जिन मैंने मुझे बुझेबे प्लस आपण मैंने देखिए तो ए भल राइड थी देखिए मम्मी बाबा से केमती लगे सका पचारि कह सब टायर्ड हो जाती सका फ्रेश माइंड रे सब कहे केमती लगे तुमको केमती लगे मत भल शिकागो आर्किटेक्चरल टूर गोटे रिवर टूर था मत सब भल लगे ये गल क्षीर उतरले शुभ जान हाँ बंद कर क्षीर सब मैंने जस्ट तुम अन क्षीर को किसी हेनी एमती जस्ट आखि बुले क्षीर उतरी जाइए तो बाटर आसला बेले आम नहीं आसलु मटन बिरयानी कहीं राति आसिक रोषे करने इच्छा हेनी आ रुटी नहीं आसचु तो मम्मी को बाहर खाଇବା इच्छा नाला तो सी कहले मोपाई चूड़ा भाजी देबो आ क्षीर तो चूड़ा भजा क्षीर सी खाई नेबे आ तलाइवा गोटे शिकागोरे अच्छी जोटि कि मते सेठो मटन सुक्का बहुत पसंद तो सुशांत मु जेबे जाऊ सेठू माने जदि से रास्ता देके आसचु ताले आमे सेठू मटन बिरयानी आ एटा आनी खाऊ तो रहिले फ्रेंड्स आशा करछि आपण मानकु देखा हो नेक्स्ट ब्लॉग रे बाय।